तो मेंटोस, बेकिंग सोडा, नमक और इस इनो में कौन इन कोक में सबसे तगड़ा रिएक्शन देगा? तो सबसे पहले डालते हैं मेंटोस। भाई ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार। ये तो बड़ा कम हुआ यार। चलते ये तो गिर गया। भाई मेंटोस रिएक्शन तो कुछ ज्यादा ही कम हुआ यार। तो अब बारी है सीनो की। भाई ये कैसा लावा सा बन रहा है। पर अच्छा लग रहा है यार। तो अब डाल के देखेंगे ये नमक। ठीक था। ठीक रिएक्शन था, मतलब हाँ, ठीक ज्यादा था। ऊंचा नहीं है पर फिर भी नमक के अकॉर्डिंग सही तो था। अब बारी है इस बेकिंग सोडा की। सब्सक्राइब।